हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। और जी आज मैं छत पे आया हूँ। इधर हमारे परसों बारिश हुई थी, काफ़ी ठंड हो गई थी, जिसकी वजह से मुझे ज़ुकाम लग गया, खांसी हो गई थी, इसलिए अभी मैं छत पे आया हूँ। अभी लोगों की छत में पानी खड़ा है, नज़र नहीं आ रहा है मुझे। टांग में पता ना दर्द था और फिर हल्की हल्की दर्द कर रही है, तो इसलिए मैं छत पे आ गया। मैंने बोला था एंजॉय करते हैं, साथ गाँव भी बन जाएगा। ये देख सकते हैं हमारा गाँव खूबसूरत है, तरक्की कर गया हमारा गाँव। जो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट कर दो, प्रेस कर। हम चलते हैं नीचे। खाना नाश्ता तो मैंने खा लिया, अभी कुछ चलते हैं बाहर, नेज़ाबाजी खेलते हैं। आज जी गिफ्ट की अनबॉक्सिंग करनी है जी, करते हैं तो नीचे चलते हैं। अभी मैं नीचे आ गया हूँ और मैं जा रहा हूँ जी नेज़ाबाजी खेलने के लिए। आज ये ग्राउंड में नहीं जाना, आज वैसे ही इधर गली में खेलनी है। तो चलते हैं, दोस्तों को पकड़ते हैं, फिर नेज़ाबाजी खेलने हैं। काफ़ी दिन हो गए हैं, परसों बारिश थी, कल मैंने रेस्ट किया और ब्लॉग शुरू कर दिया। वो आज नेज़ाबाजी खेलना शुरू कर दिया। अभी चलते हैं जी, अभी ठोक कीचड़ है, साफ नहीं है गली है। चलते हैं जी अभी जी नेज़ाबाजी खेलने के लिए। और अभी जी आज गिफ्ट भी अनबॉक्सिंग करेंगे रात को, क्योंकि अभी कहाँ है। अभी चलते हैं जी खेलने के लिए। नेज़ाबाजी खेल के आ गया तो गिनो, ये देख सकते हैं हाथ में लगी है, हाथ सूज गया और बहुत ज़्यादा लगी है। बोलने नहीं हो रहा, दुकान पे जा रहे हैं कोई खाने से, उस वाले इनके घर जाते हैं। ये देख रहे हैं कितना काम हुआ है। मुझे आपको काम पर दिखाते हैं कितना हो गया। अभी शीट लग गई, अभी सीलिंग का काम हो रहा है। ये भी हमारे घर है दादा का। चलते हैं छत। पापा ले लिया, अभी खाने लगा और पापा खाते हैं, फिर रेस्ट करते हैं, फिर आप मिलते हैं। अभी जो मैं जा रहा हूँ, रात हो गया, मगरिब भी हो आया। बच्चे हैं गली में स्टा करते, अभी रात हो गया, ये मगरिब के जाने भी हो गए और मैं जा रहा हूँ जी नूडल्स लेने। अंकल फैसल की दुकान से नहीं मिले तो मैं ये चौंक वाली दुकान लेने जा रहा हूँ, आगे जा रहा हूँ। चलते हैं जी लेने, बस खान भी आ गए हूँ, ये दुकान है, इधर से लेते हैं जी। अभी नूडल्स महंगे हैं, ये देख सकते हैं जी। अभी इधर जाते हैं, इसको काट के दिखाते हैं। नूडल्स लेकर घर आ गया। ये नूडल्स रास्ते में एक दोस्त मिला है, धूप नहीं सच्ची, उसने मेरा अंगूठा पकड़ कर ऐसे किया, मेरे दर्द निकला है। इस अभी जी पढ़ने लगे हैं, पारा पढ़ते हैं जी। ओए हो बारिश हुई है, अभी इससे बाहर कोई नज़र नहीं आता क्योंकि पानी बहुत देर पड़ती है, पानी है इसलिए। अभी इस पारा पढ़ते हैं, पारा पढ़ के खाना जाना खाते हैं जी। अभी चलते हैं इस पारा पढ़ कर, अल्लाहु अकबर। अभी जी इस पारा पढ़ के आ गए हैं, चावल भी सामने आ गए हैं जी। बिस्मिल्लाह मज़ेदार है जी, बदनीन डाल के प्याज डाल के मज़ा ही और अलग होता है। अभी जी गर्म है, जैसा धुआं ऊपर की तरफ आ रहा है, मुँह जल गया। अभी जी खाते हैं जी, फिर आपसे मिलते हैं जी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह चावल खा रहे हैं और साथ में को भी आ गया जी। और अभी नंगे पैरी हूँ मैं, और अभी गिफ्ट की अनबॉक्सिंग करने लगे हैं जी। ठंड बहुत ज़्यादा चलता है गिफ्ट की अनबॉक्सिंग।
अब जी ये गिफ्ट को अनबॉक्सिंग करने लगे हैं जी। आप भी हमारे साथ रहना। ये मेरी बर्थडे के दिन मुझे मिले थे। तो अभी जी ये है फूल फ्लावर, अभी बहुत प्यारे हैं जी। ये और ये मुझे भाई ने दिया है। ये भी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। ये सारे मैंने पैक किए हैं। वाह, अभी ये मुझे भाई ने दिया है माशाल्लाह। ये केक है, ये बिस्किट है और ये स्ट्रॉबेरी वाली बबल है ठीक। और ये भी बिस्किट ही है और थैंक यू भाई। अभी जी ये एक गिफ्ट है। कभी ये मेरी जो सबसे छोटी सिस्टर है उसने दिया है। गिफ्ट का गिफ्ट ही होता है ना, डेली मिल्क चॉकलेट, इसका भी आखिरी है। और अभी इसको हम ओपन करने लगे हैं। वाह जी, ये मोमबत्तियाँ देख सकते हैं, बलते हैं। बलते नहीं है, ऑन होते हैं, जलाते हैं। ये देख सकते हैं जी आप, ये प्यारे हैं जी ये सब चीजें। तो जी ये वाला खोलते हैं, ये वही आ रहा है। जा तो इसके अंदर रेवड़ियाँ, सर्दियों का टोपा जिसको भी लगते हैं माशाल्लाह। अब ये क्या है? परफ्यूम, परफ्यूम है ये। बहुत प्यारी खुशबू है, इसको भी दे रखते हैं। और अभी ये फ्लावर आपको दिखा दी है। तो यही जी सब चीज़ें। और अभी इसके अंदर भी है कोई, हाँ ये भी दे सकते हैं। ये केक है और ये जेब में है। तो अभी ये बिस्किट निम्को जी, ये जो 500 था ना, ये मुझे मेरी आंटी ने दिया है। अभी घर वालों से लेने हैं, वो भी आपको दिखाऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अभी ये सब गिफ्ट है और ये मुझे पैसे मिले हैं घर वालों से। देख सकते हैं आपकी दिहाड़ी यही बन गई है, 5 दिन ये लगातार खाऊंगा। और ये जेब है और जिसने गिफ्ट दिए हैं मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। कमेंट बॉक्स में बताना आप सबको ये गिफ्ट कैसे लगे। तो अभी जी मिलते हैं सुबह। अभी जिसने इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।